हेलो दोस्तों, ये एक ब्लूटूथ स्पीकर है। इसमें जो प्रॉब्लम है, ये ब्लूटूथ भी ऑन हो रहा है और इसमें एक RGB लाइट भी दिया है, वो भी ऑन हो रहा है। ठीक है, लेकिन इसमें ज़्यादा साउंड नहीं आ रहा है, कम साउंड आ रहा है। तो इसको पहले मैं ऑन करके दिखा रहा हूँ। देखो दोस्तों, RGB लाइट भी ऑन है और ब्लूटूथ भी कनेक्ट करके मैं दिखा रहा हूँ। दोस्तों देख सकते हो, मैंने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लिया है और अभी एक गाना बजा के दिखा रहा हूँ। मोबाइल में भी फुल साउंड है, फुल साउंड करके दिखा रहा हूँ। देखो दोस्तों, इसमें भी फुल साउंड है। ठीक है, लेकिन ज़्यादा साउंड नहीं हो रहा है। ठीक है, तो कवर को खोल के देखने पड़ेगा क्या प्रॉब्लम हुआ है। ठीक है, तो मैंने ऑफ कर दे रहा हूँ पहले। तो खोलने का तरीका है, पहले ये जो ऊपर का कवर है इसको खोलना पड़ेगा। ठीक है, ये ऊपर वाला जो कवर है पहले खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए एक ओपनर लिया हूँ। ये ओपनर मिलता है ऐसे बॉक्स में, अमेजोन से मैंने लिया है ओपनर। इस ऐसा बॉक्स अमेजोन में मिलता है। स्क्रू ड्राइवर भी है, ऐसे ओपनर भी मिलता है। ठीक है, पूरा टोटल स्क्रू ड्राइवर सेट है। ऐसा आप अमेजोन से खरीदना चाहोगे तो खरीद सकते हो। ठीक है, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उधर से आप खरीद सकते हो। देखो दोस्तों, ऐसा करके खोलना पड़ेगा। इस साइड पे भी ऐसा करके खोलना पड़ेगा, ऐसा करके। ऐसा करके खोलना पड़ेगा। ठीक है, तो ये जिस जाली है, जाली को निकालना पड़ेगा। ऐसा करके निकाल जाएगा, ऐसा करके निकालना पड़ेगा। और इधर पे देख सकते हो, चार स्क्रू दिया है। इस साइड में चारों स्क्रू दिया है। खोल दिया है, ये वाला निकाल देगा, इसमें था। और ये वाला जो है बटन है इसका, प्लस माइनस का, ऑन का। ठीक है, तो इसमें तो साउंड आ रहा है, लेकिन साउंड उतना बढ़िया नहीं आ रहा है। तो पहले मैं ये जो स्पीकर है, स्पीकर को चेक कर लेगा ये स्पीकर सही है कि खराब है। ठीक है, हो सकता है ये स्पीकर भी खराब हो सकता है। तो दोस्तों, ये जो कनेक्टर है मैंने पहले निकाल देगा इधर से। ठीक है, ये वाला जैक वाला जो वायर है इसमें कनेक्ट करके उसके बाद चेक कर लेगा। दोस्तों देख सकते हो, ये जो वायर है मैंने कनेक्ट कर लिया है इसमें। तो अभी ये जो जैक है, जैक को इधर पे कनेक्ट करके उसके बाद चेक कर लेगा ये स्पीकर सही है कि खराब है। ठीक है, तो कनेक्ट कर दिया है। सकते हो, ये स्पीकर मैंने चेंज करके कनेक्ट कर दिया है इसमें, तभी भी साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, ज़्यादा तेज। मोबाइल में देख सकते हो, मैंने फुल साउंड करके रखा है। ठीक है, इसमें देख सकते हो ज़्यादा साउंड नहीं हो रहा है। ऑफ करके उसका बाद दिखा रहा है। दोस्तों, ऐसा जो प्रॉब्लम है इस ऑडियो आईसी से होता है। ये जो आईसी है ये मेन आईसी है। ये जो आईसी है दोस्तों, ये मेन आईसी है। ठीक है, और ये जो आईसी है ये ऑडियो आईसी है। ये मेन आईसी का जो काम है, ब्लूटूथ सिग्नल को ऑडियो आईसी में भेजना। तो ये जो बटन है, बटन को कंट्रोल करना, इस मेन आईसी का काम है। और ये जो आईसी है, ये जो ऑडियो आईसी है, इसका काम है ऑडियो सिग्नल को हाई सिग्नल बना के स्पीकर में भेजना। ठीक है,
ये ऑडियो आईसी अगर ख़राब हो जाए तो फटा फटा सा साउंड आता है स्पीकर से, कभी कभी लो साउंड आता है, कभी कभी साउंड नहीं आता है, ठीक है। इस आईसी को ख़राब हो जाने से साउंड तो ठीक आ रहा है लेकिन लो साउंड आ रहा है, साउंड हाई नहीं हो रहा है, ठीक है। तो कभी कभी क्या होता है, ये जो पिन है, पिन ड्राई हो जाने से ऐसा प्रॉब्लम होता है, ठीक है। आईसी सही है लेकिन इस पिन अगर ये जो 5 पिन का देख लो, इसमें 5 पिन और इसमें 5 पिन, टोटल 10 पिन का आईसी है। अगर ये पिन ड्राई हो जाएगा तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। सोल्डिंग आयरन से ये जो पिन है, पिन को फिर से एक बार करके हीट करके सोल्डिंग कर देगा, ठीक है। ये जो पॉइंट देख रहे हो, ये वाला, इस साइड में 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर, 6, 7, 8, 9, 10, टोटल 10 पिन है आईसी का, ठीक है। तो इधर से जो देख रहे हो 2 रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इसमें कनेक्ट है, इधर से इनपुट हो रहा है, ठीक है। और ये 2 पिन देख रहे हो, ये इस पिन से आउटपुट हो रहा है, ठीक है, ऑडियो सिग्नल। इधर से इनपुट हो रहा है ये 2 पिन से, और ये 2 पिन से आउटपुट हो रहा है, ठीक है, स्पीकर के लिए। ठीक है, अब ऑन करके देखेगा ये प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, ये ज़्यादा दिन हो जाने से ये जो आईसी का जो पिन है ड्राई हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो ये स्पीकर का है और ये बैटरी का है। और ये पावर वाला बटन है। ब्लूटूथ मोड। देखो दोस्तों, अभी तो साउंड क्लियर आ रहा है, मतलब सही हो गया है। देखो दोस्तों, साउंड सही हो गया है। पहले साउंड क्लियर नहीं आ रहा था, अभी साउंड क्लियर आ रहा है, ठीक है। तो मैं एक बार ऐसा करके देख रहा है। दोस्तों अभी ऑफ करके ये जो स्पीकर है पुराना वाला, ये वाला कनेक्ट कर लेगा। ब्लूटूथ मोड। देखो दोस्तों, कनेक्टेड। साउंड सही हो गया है, साउंड भी तेज हो गया है दोस्तों, देख सकते हो। दोस्तों देख सकते हो, मैंने इस बोर्ड को, स्पीकर को सब और बैटरी को असेंबल कर दिया है। दोस्तों देख सकते हो, असेंबल करने का टाइम में ये जो वायर है, वायर को इस जो काटा हुआ देख रहे हो, इसके अंदर से लेने पड़ेगा, ठीक है, नहीं तो वायर खराब हो जाएगा। अभी ऑन करके देखेगा। ब्लूटूथ मोड। देखो दोस्तों, कनेक्टेड। साउंड क्लियर हो गया है, ठीक है। दोस्तों ऐसा वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को एक लाइक कर देना। नमस्ते दोस्तों।